ये जो अलग अलग ऑर्डर देते हैं तीन वाला मेरा एक सादा चिकन करके प्लेट करना है, उसके साथ इसका नाम थोड़ा स्पाइसी करना है और एक चीज़ और इसके बाद अपना आपके चीज़ डाले थे खा लेते हैं। हाँ चीज़ डाले हैं ये खा लेते हैं कैसे खा लेते हैं दो चीज़ वाले पैक करो। फुल फ्राई सामने रख दो। ये चीज़ वाले 740 टिशू के पानी है जी। मेरा चिकन स्पाइसी है और 4 पीस है।